बंदा कहीं भी जा सकता, कुछ भी कर सकता। अरे देवा, मुझे तो पोपट भाई की चिंता हो रही है। फिर भी अभी तक नहीं आया। अरे दोनों साथ में तो नहीं? हेलो फ्रेंड, रेडी? ए रेडी भाई, कहाँ जा तू? अरे चाचा जी, मैं तो सबसे पहले तैयार होकर यहाँ आया था, लेकिन आप लोगों में से कोई आया नहीं था, तो मैं जरा बाहर गया था आपके काम को देखने। चलिए चलिए, सेंटर का हमारा इंतजार कर रहा है। कहाँ जाएंगे पोपट नार, अभी तक देखा हो कहाँ आया है? लक्ष्मी अपने रूम में ही होगा। भाई टप्पू, आए तुम्हारे पापा कहीं वापस फ्रेश होके वो सो तो नहीं गया? नहीं, पापा जागे हैं, बस थोड़ी देर में आते ही होंगे। इंडिया में भी लेट, सिंगापुर में भी लेट, देश बता लेकिन आदत नहीं बदली। देखा चाचा जी, अभी गुजरात में तो सबको रेडी हो गई। नहीं मास्टर, मैं जगह की वजह से सबको देरी नहीं होगी। तू क्या जा? मेरा जगह बेटा ऐसा कैसे हो सकता है चाचा जी? सब साथ में आके सब साथ ही गए, अभी कैसे छोड़ सकते हैं? हाँ, उधर तो सब लोग साथ में ही है ना। तुम लोग जाओ बाहर गाड़ी खड़ी है, जाओ।